बात यह है, क्या जो विपक्ष है उसने जो मांग रखी थी मतदाता सूची की, वो मांग पर विचार किया कि नहीं किया गया? जो आपत्तियां की गई थी उनका निराकरण किया कि नहीं किया गया? मतदाता सूची में जो जिनके नाम कटे हैं और जो नाम जोड़े गए हैं उसकी पूरी जानकारी विपक्ष को दी गई कि नहीं दी गई है, ये बात भी माननीय चुनाव आयोग जी को बताना चाहिए था। जहां तक चुनाव की तारीखों की घोषणा है उसकी तो स्वागत है, चुनाव होगा। सर, छिंदवाड़ा में जो मौत हुई है, आंकड़ा पहुंच चुका है कफ सिरप पीने से, तो सर उस पर आप क्या कहेंगे? सरकार ने मुआवजे की घोषणा की है और साथ में एफआईआर भी दर्ज करने की बात। मुझे इस बात की जानकारी 3 तारीख को मिली थी जब मैं रायसेन गया था, तो मैंने उसी दिन कहा था कि माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने क्लीन चिट दे दी थी 3 तारीख को। तो मैंने कहा था बिना पता लगाए इसकी जांच करे, क्लीन चिट कैसे दे दी गई? क्या कारण है कि उप मुख्यमंत्री जी ने 3 तारीख को ही इस पूरी घटना को क्लीन चिट दे दी थी? और आज ये बात सामने आ रही है कि बहुत बड़ा स्कैंडल है और बहुत बड़ा ये एक भूल है राज्य सरकार की, जिसकी वजह से बच्चे का देहांत हुआ है। क्यों इस कंपनी का संरक्षण किया जा रहा था, क्यों वहां के अधिकारियों का संरक्षण किया गया है, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। किस तरह की कार्रवाई की सर आप मांग करेंगे? क्या बात यह है कि देखिए, इसमें सबसे पहले तो जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है उस पर कार्रवाई तत्काल होना चाहिए, नेशनल लेवल की बात है ये। उसमें राज्य सरकार को इस मामले में पहल करना चाहिए कि उनका फार्मास्यूटिकल लाइसेंस जो है उनको प्रोडक्शन का उसको कैंसिल करना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, उस पर क्रिमिनल केस चलना चाहिए। और नंबर 3, वहां जो जिन्होंने प्रिस्क्राइब किया है ये कफ सिरप, उन डॉक्टर्स से भी जवाब तलब करना चाहिए। मुख्यमंत्री भी आज गए थे सर छिंदवाड़ा, पीड़ित परिवारों से मिले हैं। हाँ। जीतू पटवारी भी गए थे, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष। तो क्या कहेंगे? मुआवजे की तो घोषणा कर दी है। देखिए, मुआवजा देने की अलग बात है, वो तो एक रूटीन है, उस पर ठीक है, अब उन्होंने मुआवजा मंजूर की, अच्छी बात है। लेकिन ये इसकी जड़ कहाँ है? क्या इस तरह के फार्मास्यूटिकल कंपनीज के प्रोडक्ट्स और भी हैं क्या? इस पर की तो जांच करिए, इस पर भी पता लगा के देखिए। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं, और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।